नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका सनशाइन इंस्टीट्यूट बयाना के यूट्यूब चैनल पर। मैं अतन शर्मा, डायरेक्टर ऑफ सनशाइन इंस्टीट्यूट बयाना। आज मैं आपके मोटिवेशन के लिए एक या दो छोटी छोटी कहानियाँ सुनाना चाहता हूँ और मुझे लगता है कि उसको सुन के आपका मोटिवेशन भी होगा। सबसे पहले मैं एक छोटी सी कहानी एक कुम्हार के बारे में सुनाना चाह रहा हूँ। आप लोग जानते हो कुम्हार क्या करता है? मिट्टी से छोटी छोटी आकृतियाँ बनाता है। तो ऐसे ही एक दिन एक कुम्हार कुछ मिट्टी से बना रहा था, तो उसकी पत्नी ने आकर के उससे पूछा, जी क्या बना रहे हो आप? तो वो बोला, जी मैं तो चिलम बना रहा हूँ। क्या? चिलम बना रहा हूँ। तो उसकी पत्नी बोली कि जी चिलम काहे को बना रहे हो? अभी तो गर्मियाँ आने वाली, तो आप सुराही बना दो या मटका बना लो आप। तो कुम्हार सोचता है कि जी ये बोल तो सही रही है। तो वो अपनी पत्नी की बात मान करके क्या करता है, उसका चिलम की बजाय और वो एक सुराही बना देता है। सुराही बना के जब तैयार हो जाती है तो फिर मिट्टी में से एक आवाज़ आती है। क्या आवाज़ आती है? वो आवाज़ ये होती है, मिट्टी पूछती है, रे कुमार तूने ये क्या किया? बोले, जी मैंने क्या किया? बोले, देख तेरी एक छोटी सी बात से क्या हुआ। हुआ ये कि भाई मैं तो क्या बना रहा था, चिलम बना रहा था, और मेरी पत्नी ने बोला तो मैंने सुराही बना दी। तो बोले, देख तेरी एक छोटी सी सोच ने मेरी किस्मत बदल दी। अगर तू चिलम बनाता तो मेरे अंदर आग भरी जाती, तो मैं भी जलती और जो मुझे पीता उसको भी जलाती। सही है ना? और एक छोटी सी सोच आपकी पत्नी ने आपके अंदर डाल दी, तो क्या हुआ, मेरे को एक सुराही बना दी, तो मेरे अंदर भी शीतल जल भरा जाएगा और जो भी उस जल को पिएगा वो भी शीतल हो जाएगा। बच्चों, ये कहानी मैं इसलिए सुना रहा हूँ आप लोगों को कि एक छोटी सी सोच ने मिट्टी की किस्मत बदल दी। ऐसे ही हमारे जीवन में हमारी जो सोच होती है, अगर हम सही सोच हमारे अंदर पैदा कर लेंगे तो वो हमारी किस्मत बदल सकती है। तो सोच का मतलब हो गया, अगर आप समझ सको तो उसे आज हम कहते हैं थॉट। क्या कहते हैं हम? जीवन में कुछ भी हासिल करने के लिए पहले हमारे जीवन में एक थॉट का आना बहुत ज़रूरी है। जब थॉट आ जाएगी तो उसे हासिल करने के लिए भी आप कुछ ना कुछ ज़रूर करोगे और एक दिन आप लोग ज़रूर मंजिल पर पहुंच जाओगे। तो सबसे पहले आप क्या बनाओगे? अपनी थॉट बनाओगे। अभी जैसे कि हम लोग यहाँ पर आप बात करें तो अपनी टाइपिंग स्किल की हम बात करें तो पहले आपको अपने अंदर एक सोच बनानी पड़ेगी कि आप कितनी स्पीड चाहते हो, क्या एक्यूरेसी चाहते हो, कितने दिनों में करना चाहते हो। मेरी गारंटी है कि अगर आपने अपने अंदर ये थॉट बना ली तो उस लक्ष्य को पाने से कोई भी आपको नहीं रोक सकता। एक ऐसा माहौल आप लोगों के लिए उपलब्ध करवाना, ऐसे सिस्टम उपलब्ध करवाना, ये मेरी जिम्मेदारी है। और आप लोग देख ही रहे हो, यहाँ अगर कोई ना भी चाहे तो वो भी सीख के जाएगा। तो चलो एक छोटी सी कहानी मैं सुनाता हूँ कि एक बार क्या हुआ कि एक व्यक्ति था जिसको पानी में तैरना नहीं आता था। तो एक दिन वो समुद्र के किनारे जाता है, बोले आज मैं तैरना सीखता हूँ। क्या सोचता है? मैं तैरना सीखता हूँ। तो वो क्या करता है कि समुद्र के किनारे एक ऊंचा सा एक पत्थर होता है, चट्टानें रखी होती है ना वहाँ पर, तो वहाँ जा कर के वो बैठ जाता है। तो वो क्या करता है कि लोगों को देखता है कि भाई कैसे तैर रहे हैं, वहाँ दूर से देखता रहता है कि ये पानी में उतरा, उसने ऐसे हाथ चलाए, वो पानी में ऐसे लेट गया। तो वो तरह तरह के ऐसे लोगों को देख रहा था कि भाई कैसे लोग ये यहाँ पे तैरते हैं। तो वो देख करके सीखना चाह रहा था। तो क्या वो सीख जाएगा तैरना? नहीं सीखेगा। क्या करना पड़ेगा उसे? समुद्र में उतरना पड़ेगा। बच्चों, मेरे कहने का मतलब ये है कि कई बार ऐसा होता है कि हमारे अंदर थॉट तो आते हैं, विचार तो आते हैं कि हम ऐसा करना चाहते हैं, वैसा करना चाहते हैं, लेकिन उनका एग्जीक्यूशन भी बहुत ज़रूरी है। केवल आंखें बंद करके सोचने से काम नहीं होते। तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा? हमें एग्जीक्यूशन करना पड़ेगा, उनको क्रियान्वित करना पड़ेगा। उसके बाद ही आप चीज़ों को सीख पाओगे। आप आगे ना समझ में? तो आज आप लोगों का अपना एक पहला टेस्ट हो रहा है, एक आप लोगों में कंपटीशन हो रहा है। मैं तो आप लोगों को ऑलरेडी विनर मान चुका हूँ, क्योंकि मेरे को मालूम है कि आप लोग अपने बहुत ही अच्छी एफर्ट लगा रहे हो, आप अपनी बहुत ही अच्छी कोशिशें कर रहे हो। तो सही मायने में देखा जाए तो ये जो कंपटीशन होता है ना, वो तो अपने आप से भी होता है। भाई हम 4 दिन पहले कहाँ थे और आज हम कहाँ थे। तो आज इस कंपटीशन को आपको हार जीत की तरह नहीं लेना है, इसको एक मोटिवेशन की तरह लेना है। और आज ही मैं आपको अनाउंसमेंट कर देता हूँ कि एक संडे छोड़ने के बाद में नेक्स्ट संडे में वापस से हम ये वाला कंपटीशन रखेंगे।
और उसमें वापस आपको आज के अपने रिकॉर्ड्स ही ब्रेक करने हैं, और अगर हराना है तो आज की अपनी कमियों को हराना है आपको। आगे ना समझ में? तो आज उत्साह के साथ में वापस से एक नई कहानी शुरू करो अपने जीवन की, और कुछ ऐसा अचीवमेंट हासिल करो कि हम सब लोग आपके ऊपर प्राउड फील कर सकें। आप सब लोगों के लिए मेरी प्यार भरी बहुत बहुत शुभकामनाएं। थैंक यू सो मच।